பூர்ணமதஃ பூர்ணமிதம் பூர்ணாத் பூர்ணமுதச்யதே பூர்ணஸ்ய பூர்ணமாதாய பூர்ணமேவாவசிஷ்யதே. ஓம் சாந்தி சாந்தி சாந்திஹி. நாமாபிதே ச மதுரம் மதுரம் ஸ்வரூபம், கர்மாபிதே ச மதுரம் மதுரா ஸ்மிருதிஶ்ச. புத்திம் பிரபோதய பிரபோ மதுபோத சக்திம், வித்யாம் பிரயச்ச பரமாம் பரிபாவயாமி. நாராயண அகில குரோ பகவன் நமஸ்தே சிவாய நம சிவலிங்காய நம. பிருஷ்ட 26. அச்சா, யதா சௌமிய எய்னா யதா சௌமிய ஏகேன மிருத்பிண்டேன சர்வம் மிருண்மயம் விஜாத்தம் சியாத். வாசாரம்பணம் விகாரோ நாமதேயம் மிருத்திகே தேவ சத்யம் இத்துபாதான காரண கோச்சர ஏவ ஆம்னாயதே. பிதா ஜோகி குரு பீதே அப்னே சிஷ்ய ஸ்வேத கேத்து சே கா, ஹே சௌமிய, ஜெய்சே ஏக மிருத் பிண்ட கே ஜான் சே மிருண்மய ஜித்தனே விகார் யா காரிய ஹோத்தே ஹேன் உன் சப் கா ஜான் ஹோ ஜாதா ஹே, வைசே ஹி கோயி ஏக ஐசா தத்துவ ஹே ஜோ ஜகத் கா அதிஷ்டானாத்மக உபாதான காரண ஹே, ஜிஸ்கோ சத் சஞ்ஞக ப்ரஹ்ம கேத்தே ஹேன் உஸ்கே விஜ்ஞான் சே சமக்ர நாம் ரூபாத்மக ஜகத் கா ஜான் ஹோ ஜாதா ஹே. யா கா அவோ மிருத்கட் கோ லேகர் கா வாசாரம்பணம் விகாரோ நாம் தேயம் மிருத்திகே தேவ சத்யம். யாம் விகார் கார்த்த காரிய, ஜோ பி காரிய ஹோத்தா ஹே உஸ்கோ விகார் கேத்தே ஹேன் தார்ஷனிக பாஷா மே. கட் ரூப ஜோ காரிய ஹே வோ மிட்டி கா விகார ஹே பரிணாம ஹே. வோ ஹே க்யா வாசாரம்பணம் விகாரோ நாமதேயம் மிருத்திகே தேவ சத்யம். வாணி சே சமுச்சரித ஜோ கட் நாம ஹே விசார் கர்கே தேகே தோ வஹி உஸ் கட் கா ரூப ஹே. க்யோங்கி ஆக்ருதி தோ மிட்டி மே ஹி கரி கயி ஹே நா, இஸ்லியே கிசி பி உபாதேய கா தாத்விக ரூப உபாதான ஹி ஹுவா கர்த்தா ஹே. ஆக்ருதி ஜோ ஹோத்தி ஹே உபாதான மே ஹி கரி கயி ஹோத்தி ஹே. அதயேவ விசார் கர்கே தேகே உபாதான ஹி உஸ்கா வாஸ்தவிக ஸ்வரூப் ஹோத்தா ஹே மிருத்திகே தேவ சத்யம். கட் சத்ய நீ ஹே பல்கி உஸ்கா ஜோ உபாதான ஜிஸ்கி உஸ்மே அனுகதி ஹே தாதாத்மிய பத்தி கே காரண பலே ஹி மிருத்திகா கி பிருத்தக் ஸே பிரதீதி நா ஹோ ரஹி ஹோ வோ மிட்டி ஹி சத்ய ஹே. வாணி கே த்வாரா உச்சரித ஜோ நாம ஹே மானோ காரிய நாம மாத்திர ஹோத்தா ஹே, காரிய கே ரூப் மே உத்பாஷித தோ உஸ்கா உபாதான காரண ஹி ஹோத்தா ஹே ஜோ கி உஸ்மே அனுகத ஹோத்தா ஹே. மிட்டி மிட்டி கோ சூக்ஷ்ம புத்தி கே த்வாரா பூர்ண ரூப் ஸே காட் லே டோட்டலி மைனஸ் கர் தே தோ கட் கி நா தோ பிரதீதி ஹோகி நா கோயி உஸ்கி உபயோகிதா ஹி சித்த ஹோகி. கிசி பி உபாதேய உபாதான காரண ஸே நிர்மித ஜோ காரிய ஹோத்தா ஹே உஸ்கி உபயோகிதா தபி தக் சித்த ஹே ஜப் தக் உஸ்மே உஸ்கா உபாதான காரண சந்நிஹித ஹோ. அப் லோஹே யா ஸ்டீல் கே சர் ஹே, அப் லோஹா லோஹா கோ சூக்ஷ்ம புத்தி ஸே காட் தே தோ நா இஸ்கி சத்தா ஹோகி நா உபயோகிதா. மானா கி ஆக்ருதி கர் தேனே பர் விசேஷ அர்த்த கிரியாகாரிதா
उपयोगिता की सिद्धि होती है, तथापि वस्तुस्थिति यही है कि उपादान ही उपादेय का तात्विक मौलिक स्वरूप होता है। उपादान से पृथक अगर कार्य की मीमांसा करें तो वाणी के द्वारा निष्पन्न नाम ही शेष रह जाता है। इत उपादान कारण गोचर एवं आमनायते। अब इसको हम व्याकरण पर ले जाते हैं, वो लंबा शास्त्रार्थ है कि वस्तु का विज्ञान उसमें सन्निहित शब्द बस यही संसार है। अब उस शब्द का भी विलय अगर कर दें, शब्द का पर्यवसान क्या होता है? ज्ञान। क्या शब्द का पर्यवसान क्या हो? ज्ञान होता है। इस प्रकार से देखें तो अखंड विज्ञान ही रह जाता है, लेकिन उस विषय को अभी न रख कर उपादान की अन्विति के कारण ही उपादान कारण से विनिर्मित जो उपादेय रूप कार्य होता है उसकी उपयोगिता सिद्ध होती है, सत्ता भी सिद्ध होती है। सूक्ष्म बुद्धि के द्वारा मैटर मैटर उपादान उपादान को कार लेने पर वास्तव में कार्य नाम मात्र ही शेष रह जाता है। या इति उपादान कारण गोचर एवं आमनायते तथा एकेन लोहमणिना सर्वं लोहमयं विज्ञातं स्यात् एकेन नख निकंतनेन सर्वं कार्ष्मायसं विज्ञातं स्यात् इति च। इसी में दृष्टांत है श्रुति की ओर से। लोहमणि लोहा का ज्ञान हो गया तो लोहमय जितने कार्य होते हैं उनका सामान्य रूप से ज्ञान हो ही जाता है। उपादान का ज्ञान हो जाने पर उससे विनिर्मित जो कार्य होते हैं सामान्य रूप से विदित हो जाते हैं। ठीक इसी प्रकार से लोह के स्थान पर जो सच्चिदानंद स्वरूप ब्रह्म है वह जगत का न केवल निमित्त अपितु उपादान कारण है, निर्माता भी है और निर्मित होने वाला भी है। तथापि अब व्याकरण की दृष्टि से आक्षेप आ सकता है कि कर्म करते विरोध की प्रसक्ति है। निर्माण करने वाला निर्माता मेकर स्वयं मैटर कैसे होगा कार्य को बनाने वाला? कार्य को बनाने के लिए मैटर चाहिए, मेकर और मैटर एक कैसे होगा? जिसने लोहा और प्लास्टिक को माइक नामक यंत्र का रूप प्रदान किया वो निर्माता था। निर्माता ने स्वयं को ही तो नहीं माइक बनाया ना, लोहा और प्लास्टिक नामक धातु मैटर या पदार्थ को माइक का रूप दिया। इसी प्रकार से भवन निर्माता होता है वो स्वयं ही तो भवन नहीं बन जाता। गंता जो होता है वो गम्य तक गंतव्य तक गमन करता है, गंता स्वयं ही गम्य थोड़े हो जाता है। ऐसा मानने पर व्याकरण के अनुसार कौन सा दोष प्राप्त होता है? कर्म कर्त्री विरोध। कई जगह है, एक दिन हमने बताया था आत्मरति संभव है क्या? रति का विषय भी आत्मा, रति करने वाला भी आत्म तत्व संभव नहीं है। आत्मतृप्ति भी संभव नहीं है, तृप्ति का विषय भी आत्मा, तृप्ति जिसको होती है वो भी आत्मा, ये नहीं संभव है। आत्मसंतुष्टि भी संभव नहीं है और आत्म साक्षात्कार भी संभव नहीं है। ये सब साहित्यिक शब्द हैं। एक दिन ऐसा स्वप्रकाश भी संभव नहीं है, स्वयं ही प्रकाशक और स्वयं ही प्रकाश सब जगह कर्म कर्त्री विरोध है। यहाँ भी कह सकते हैं कि श्रुति ने जो कुछ कहा कि निर्मित होने वाला भी परमात्मा और निर्माण करने वाला भी परमात्मा, तो कर्म करते दोष की प्रसक्ति हुई या नहीं? स्वयं ही मेकर और स्वयं ही मैटर,
तो कहा कि बीच में उपाधि को ले आओ तो कर्मकर्त्री विरोध की प्राप्ति नहीं होती। उदाहरण क्या है, योगव्याघ्र, एक योगी, सिद्ध योगी, योग के बल पर, योग सिद्धि के बल पर अगर व्याघ्र बन जाए तो योगी व्याघ्र बनाने वाला भी और योगी व्याघ्र बनने वाला भी सिद्ध होगा या नहीं? यहाँ कर्म कर्त्री दोष की प्रसक्ति नहीं है, क्योंकि बीच में योग शक्ति है। ऐसे ही माया के द्वार से ब्रह्म में वह चमत्कृति आती है कि जगत बनाने वाला भी वही और जगत बनने वाला भी वही। यही सृष्टि उपायी त्रिविध बनाई संग सहाय न दूजा। तो परमात्मा जगत बनते भी हैं, जगत बनाते भी हैं। इसी को दार्शनिक भाषा में क्या कहते हैं, अभिन्न निमित्तोपादान कारण। जगत के अभिन्न निमित्तोपादान कारण माने जो निमित्त वही निर्माता भी, जो निर्माता वही निर्मित होने वाला भी, एक है। निमित्त भी उपादान भी एक हो जाए, यही वेदांत की विलक्षणता है। यह हुआ एकेन नख निकृत निकृंतनेन सर्वं कार्पणायसं विज्ञातं स्यात्। एक लोहे का ज्ञान हो गया, अब नाखून आदि काटने वाले जितने औजार हैं उससे निर्मित सबका ज्ञान हो जाता है सामान्य रूप से। इसी प्रकार कौन ऐसा तत्व है यस्मिन् विज्ञाते सर्विदं विज्ञातं भवति, जिसका विज्ञान हो जाने पर सब कुछ जान लिया जाता है, पृथक से कुछ ज्ञेय सिद्ध नहीं होता। यद ज्ञातवा निः भूयो न्यद् ज्ञातव्यम अवशिष्यते ज्ञातव्यम न अवशिष्यते। वह एक तत्व जिसको जान लेने पर सब जानना पूरा हो जाता है, सुन लेने पर सब सुनना पूरा हो जाता है, उसका मनन कर लेने पर सबका मनन पूरा हो जाता है, उसका दर्शन कर लेने पर सबका दर्शन पूरा हो जाता है। एक के साधे सब सधे, सब साधे सब जाए। अच्छा, किसी ने रस्सी को सर्प समझा, किसी ने धारा समझा, किसी ने माला समझा, किसी ने भूछिद्ध समझा, किसी ने दंड समझा, तो देहाती भाषा में क्या कहेंगे, क्या समझा, खाक समझा, कुछ भी नहीं समझा। हंसी क्यों आई, तो वही छत्तीसगढ़ में कहीं था 20 साल 22 साल पहले, तो घर वालों ने सूचना दी होगी, उनके रिश्तेदार नातेदार जो मुंबई में रहते थे वो भी आ गए, कहाँ छत्तीसगढ़ इतने मालूम है, शहर का नाम नहीं बात याद नहीं। तो मैं अपना लिख पढ़ रहा था, कमरे में घुस गई 9 साल की बच्ची, उसी घर की होगी, बम्बई साइज, सुना है स्वामी जी तुम शंकराचार्य हो? मैंने कहा सुना है तो ठीक ही है। झाड़ फूक जानते हो ना? जड़ी बूटी ना? ताबीज देते हो? नहीं। हाथ देखते हो? नहीं। जनकुंडली बनाते हो? नहीं। सर पे हाथ रखते हो? नहीं। अब जितना प्रश्न किया आपने कहा नहीं नहीं नहीं, झुंझला के खाक जानते हो, शंकराचार्य हो गए तो हमारे किस मतलब है? तो ऐसे ही है। तो इसी प्रकार रस्सी को किसी ने मंद अंधकार में निपतित रज्जु खंड को, मंद अंधकार में निपतित रज्जु खंड को किसी ने सर्प समझा, किसी ने धारा समझा, किसी ने माला समझा, किसी ने भूछिद्ध समझा, किसी ने दंड समझा, यदि उसने रस्सी नहीं समझा तो खास समझा, क्या समझा, कुछ भी नहीं समझा। सबको बटोरते रहिए और एक परमात्मा को नहीं जाना वेदांत विधा से, तो सब बटोरना व्यर्थ गया, किसी को बटोरा नहीं, एक भी वस्तु हाथ लगेगी क्या? रस्सी को प्राप्त किए बिना वो सर्प धारा माला भूछिद्ध दंड सीपी में जो चांदी की प्रतीति होती है, चांदी भी हाथ लगेगी क्या? हाथ लगने का भ्रम ही है या हाथ लगता भी है कुछ? हाथ लगता भी है तो जिसको हम मानते हैं हाथ लगता है वो नहीं लगता, जिसको हम नहीं जानते वही हाथ लगता है। नहीं ध्यान गया, मिट्टी के घड़े को हमने पकड़ लिया, मिट्टी हाथ लगी या घड़ा हाथ लगा, लेकिन मानते क्या हैं, घड़ा हाथ लगा।
चश्मे, ये प्लास्टिक से बना हुआ खोल है, इसके हाथ में लग गया, तो प्लास्टिक हाथ में लगा या खोल हाथ में लगा, इसी को भगवान ने कहा यजंति अविधि पूर्वकम, सब मेरा ही यजन करते हैं, मेरा ही श्रवण करते हैं, मेरा ही मनन करते हैं, मेरा ही निर्ध्यासन करते हैं, मुझे ही प्राप्त करते हैं, इस तथ्य को न जानने के कारण कुछ भी नहीं प्राप्त करते। हम देखते हैं तो पहले भगवान दिखाई पड़ते हैं या भव, थोड़ा हल्का करके बोल रहे, भगवान पहले दृष्टिगोचर होते हैं या भव है, कोई माई का लाल चतुर चितेरा पारखी जो आलोक का दर्शन किए बिना नील पीत श्वेत आदि रूप का दर्शन कर ले संभव है क्या? दर्पण का दर्शन किए बिना दर्पण में प्रतिफलित प्रतिबिंब का दर्शन कर ले ऐसा संभव है क्या? नहीं ना। ऐसे ही भगवान का दर्शन किए बिना कोई भव का दर्शन कर ले ऐसा संभव है क्या? नहीं ना। लेकिन भगवान हर समय मिलते रहते हैं, लेकिन इधर हम उनको मालूम है, भगवान हर समय मिलते रहते हैं लेकिन मिलते हुए भी कभी नहीं मिलते हैं क्या? मिट्टी का दर्शन हुए बिना मिट्टी से निर्मित घट का दर्शन हो सकता है? काष्ठ का दर्शन हुए बिना काष्ठ से निर्मित किवाड़ का दर्शन हो सकता है? नहीं ना। हर व्यक्ति को पहले भगवान दिखते हैं या भव दिखता है? भगवान, भगवान ही दिखते हैं या भव दिखता है? भगवान ही दिखते हैं। वाचारम्भम विकारो नाम ध्येयम मृतिकेत देव सत्यम, भगवान ही दिखते हैं। भव किसी को आज तक दिखा है क्या? दिखते भगवान हैं, आरोप होता है भव का, यही ना। दिखता है काष्ठ, आरोप होता है कि किवार है, यही ना। तो भव का दर्शन किसी को होता ही नहीं, लेकिन मुझे भगवान का ही दर्शन होता है न कि भव का, यह बुद्धि न होने के कारण भवाटवी में भटकते रहते हैं। यजंति अविधि पूर्वक, मिले रहत मानो मिले कभू ना। भगवान हर समय, पहले भगवान दिखेंगे या भव दिखेगा? पहले भगवान ही दिखेंगे तब भव दिखेगा। और सचमुच में भगवान ही दिखेंगे या भव भी दिखेगा? भगवान ही दिखेंगे। भगवान को काट दे तो भव कुछ बचता ही नहीं है। यह ऐसे ही तथान्यत्रापि कस्मिन्नु भगवो विज्ञाते समिदं विज्ञातं भवति मुंडक इति प्रतिज्ञा। अन्य उपनिषद में भी, मुंडक में भी, हे भगवान उस तत्व का वर्णन तो कीजिए जिस एक के जान लेने पर यह सब जान लिया जाता है। यह कहा इति प्रतिज्ञा, ऐसी प्रतिज्ञा है, माने एक के जान लेने पर सबका ज्ञान हो गया। वो एक कौन है? परमात्मा। वो कैसा है? जगत बनाता भी और जगत बनता भी। स्वप्नावस्था में हम जो जीव हैं जगत बनाते भी हैं, जगत बनते भी हैं। सिद्ध योगी व्याघ्र बनाता भी है, व्याघ्र बनता भी है। भगवान जगत भव बनते भी हैं, भव बनाते भी हैं। कल हमने किस श्लोक पढ़ा था भागवत का, आत्मैव तदिदं विश्वम सृजते सृजति प्रभु त्रायते त्रायते विश्वात्मा ह्रियते हरतीश्वर। सर्जनहार भी परमात्मा, सृज्य भी परमात्मा, पालनहार पालनकर्ता भी परमात्मा, पाल्य पालन करने योग्य भी परमात्मा, संहर्ता भी भगवान और संहृत होने वाले भी भगवान, बाकी सब ब्रह्म ही ब्रह्म। ब्रह्मार्पणम ब्रह्मवीर ब्रह्माग्नौ ब्रह्मणाहुतम ब्रह्मैव तेन गंतव्यम ब्रह्मकर्म समाधिना। सकल क्रियाकारक फल के रूप में भगवत तत्व ही परिलक्षित है। इस रहस्य को न जानना ही भवाटवी में भटकना। भव है या भवाटवी, ये कई चीज़ है? भव रूपी अटवी भवाटवी, तो भगवान है या भवाटवी? भगवान है। क्या भगवान है या नहीं? लेकिन भगवान है इस तथ्य को नहीं जानते हैं, इसलिए क्या होता है? भवाटवी में भटकते हैं। मानी मानी बंधन में आयो, स्वामी अखंडानंद कहते थे।
मान्यता के कारण ही भगवंत की प्राप्ति है, असन मान्यता। गीता में क्या कहा गया, सदा तद्भाव भाविता, ना कोई स्त्री है ना पुरुष, ना शत्रु है ना मित्र, हमारी बुद्धि हो गई परंपरा से अनेक कल्पों से इस प्रकार अनात्म बुद्धि पाले हुए हैं, भगवान ही सर्व रूपों में हैं। इस तथ्य का बोध न होने के कारण किसी को अपना, किसी को पराया, किसी को शत्रु, किसी को मित्र ये मानते हैं, किसी को अहमतास्पद, किसी को ममतास्पद। भगवान को सूक्ष्म बुद्धि से काढ़ लें तो भव बनता ही नहीं, भव का दर्शन हो ही नहीं सकता। इस संदर्भ में यथा पृथिव्याम औषधय संभवंत इति दृष्टांत है, जैसे पृथ्वी से औषध स्थावर प्राणी विशेष की उत्पत्ति होती है, वैसे ही भगवान से ही सबकी उत्पत्ति होती है। आज भी हमने प्रवचन में कहा था, शिव पुराण के अनुसार भगवान के काम कितने कृत्य हैं, जितनी उंगलियां हैं 5, उत्पत्ति, स्थिति, संहार, निग्रह या तिरोधान और अनुग्रह। इसकी शिक्षा किससे लेनी चाहिए, शिव पुराण। पृथ्वी से उत्पत्ति की शिक्षा लेनी चाहिए, यथा यहाँ पर लिखा न पृथिव्याम औषधया संभवंती, पृथ्वी से उत्पत्ति, जल सबका जीवन है, जल जल का बीज क्या है वम, पृथ्वी का बीज क्या है लम, अग्नि का बीज क्या है रम, वायु का बीज क्या है हम, आकाश का बीज क्या है यम, लम वम रम हम यम। लेकिन वो बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बंगाल, इन सब में, उत्तर प्रदेश में भी वॉक और बॉक का भेद ही नहीं लोगों को मालूम होता प्रायः, लिखने में भले ही हो बोलने में नहीं होता। वम को क्या बोलते, बम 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 महादेव, होना क्या चाहिए वम वम वम, क्या है पृथ्वी का नहीं जल का बीज है वम। अक्षर से सृष्टि की रचना होती है, वम से किसकी उत्पत्ति हुई, जल की, इसलिए जल का बीज कौन है वम, लम से लौ से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, राम में रौ है, रौ क्या है अग्नि का बीज, रम से अग्नि की उत्पत्ति हो गई, हम से वायु की उत्पत्ति हो गई, यम से आकाश की उत्पत्ति हो गई, यह कहा। क्या कह रहे क्या अनुस्वार घटित रिंग क्लिंग आइंग आइंग रिंग क्लिंग चामुंडा ये बिच्चे ये सब रिंग वो भी बीज मंत्र है, ह र ई सब के तीनों के योग से क्या बन गया रिम, ऐसे क्लीम क ल ई और अनुस्वार, उसमें एक एक क ल ई अनुस्वार चार हो गए ना, चारों के अर्थ अलग अलग हैं, चारों एक जगह मिल जाते हैं क्लीम काम बीज हो जाता, क्या क ल क कृष्ण ल राधा रानी वृषभानु नंदिनी और ई की मात्रा दोनों का एक युग्म रूप, और अंत में अनुस्वार है, उन युग्म रूप में एक दूसरे के प्रति पूर्ण आकर्षण, राधा कृष्ण का परस्पर क्या है प्रेम, इसका नाम हो गया कृष्ण क्लीम बीज है, राधा कृष्ण का सम्मिलित रूप हुआ और एक दूसरे के प्रति यह ऐसे ही, उसका भी एक एक करके अर्थ निकाला जाता, क्लीम ह्रीम श्रींग ऐसा। क्या हुआ, हाँ तो जल से क्या हुआ, जल से पालन की शिक्षा, रक्षण की शिक्षा, जल के बिना व्यक्ति
खत्म हो जाता। रहिमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी रहे न उबरे मोती मानुष चून। चून माने चूना, पानी खत्म कर दें तो चून क्या होगा, मनुष्य की इज्जत खत्म हो गई, पानी खत्म हो गया, गया मर गया। मोती, मोती से पानी पानी खींच लें मोती समाप्त। रहमन पानी राखिए, पानीदार होना चाहिए। बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। बढ़िया रहीम जी ने कहा, जल से उत्पत्ति नहीं स्थिति। वैसे जल का अर्थ क्या है, जो जिससे जन्म हो, लो जिसमें लीन हो जाए, परमात्मा का नाम है जल। अर्चन का यह था ना बृहदारण्य में, परमात्मा का नाम है जल। तद ज तल ल, ये सब शास्त्रार्थ बहुत, तद ज तल ल, जिससे जन्म हो जिससे ल, ज माने जिससे जन्म हो, ल माने जिसमें ले, उत्पत्ति स्थान लय स्थान, लेकिन वो यौगिक उत्पत्ति। जल से पालन रक्षण जीवनी शक्ति प्राप्त होती है, क्योंकि जल से किसका पोषण होता है, प्राण का। जल से प्राण का पोषण होता है, प्राण जीवन है, इसीलिए प्राण पुष्ट रखना हो तो जल 2.5 लीटर तो 24 घंटे में पीना ही चाहिए, नहीं तो बहुत बीमारी हो जाती। अब अग्नि क्या है, संहार करने वाली शक्ति अग्नि में है, अग्नि दाहक है। वायु में निग्रह तिरोधान की शक्ति होती है। जो भूत प्रेत होते हैं ना, देवयोनियों में ही भूत प्रेत की भी गणना है, सबसे निकृष्ट देवयोनि, उनका शरीर जो होता है वायु प्रधान होता है, इसलिए क्षण में यहाँ तो क्षण में वहाँ धुंधकारी आदि के सब, क्षण में इंद्र बन जाएं, क्षण में राक्षस बन जाएं, क्षण में कुछ, उनमें भी जो चमत्कृति होती है, सैकड़ों टन वजन को यूँ लेकर यूँ फेंक जाएं, वो निग्रह की शक्ति उनमें होती है, तिरोधान की, यहाँ देखते देखते छिप जाएं, ऐसे सिद्ध योगी में वायु की प्रधानता हो जाती है, तो जहाँ चाहें क्षण भर में चले जाएं, अंतर्धान हो जाना, तिरोधान हो जाना और निग्रह की क्षमता वायु। जिसके जीवन में प्राण की प्रधानता होती है वो लोगों को वश में करने में समर्थ होता है। आकाश में कौन सी शक्ति, अनुग्रह की शक्ति। एक मनुष्य, पूर्ण मनुष्य कब होता है, यथा योग्य पांचों का उपयोग कर सके तब। क्या पप्पू जी, जहाँ उत्पादन की जरूरत है वहाँ उत्पादन करें, जहाँ पालन की आवश्यकता है वहाँ पालन करें, और कहीं दमन की आवश्यकता है संहार की तो कर्तन भी कर दें, और क्या। सेना अगर संहार न करे तो क्या करे, फिर खाओ पत्थर, पत्थर खाओ, पत्थर मार मारेंगे तुमको। और जहाँ निग्रह की जरूरत है वहाँ निग्रह भी करे, जहाँ अनुग्रह की जरूरत है वहाँ अनुग्रह। इन पांचों कृतियों का यथा योग्य उपयोग करने वाला पांचों शक्तियों से युक्त होगा तब प्रधानमंत्री और गृहमंत्री, रक्षा मंत्री, सेनापति, मुख्यमंत्री होने योग्य होगा, या शंकराचार्य होने योग्य होगा, नहीं तो हंसी कराएगा। पांचों प्रकार की शक्ति हो और पांचों प्रकार की शक्ति का यथा योग्य उपयोग भी करना जानता हो। जहाँ पालन करना चाहिए वहाँ संहार कर दिया, बढ़तेदार हो गया, होता है या नहीं। सज्जनों का पालन करना चाहिए उसको जेल में बंद कर दिया, दुर्जनों की ठुकाई करनी चाहिए उनको मलपुआ खिला दिया, हो गया उल्टा प्रयोग हो गया, आजकल होता ही ऐसा। ये नहीं, पांचों प्रकार की शक्ति हो और उसका सदुपयोग करने का बल भी हो तब। अब कहा, जैसे पृथ्वी से औषधियों की उत्पत्ति होती है, होते हैं औषधियाँ, इति दृष्टान्त, या दृष्टान्त था, आत्मनि खल्वरे दृष्टे श्रुते मते विज्ञात इदम सर्वम विदितम इति प्रतिज्ञान। अब कहा, कौन कौन, जैसे जैसे, आखिर वो नाम तो ले लीजिए, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, कहते कहते अंत आ कौन रहे हैं, कौन ऐसा तत्व है जिसका ज्ञान होने पर सब कुछ जान लिया जाता है, जिसको पा लेने पर सबकी प्राप्ति हो जाती है, जिसको नाम पा लेने पर सब कुछ पाया हुआ भी व्यर्थ जाता है।
वह है आत्मा। आत्मा निखलु अरे दृष्टे सुते मते विज्ञाते इदम सर्वम विदितम। अब क्या क्या कहा? आत्मा वारे वारे द्रष्टव्य श्रोतव्य मंतव्य निधिध्यासितव्य, इन सब को डाल दिया या नहीं? श्रवण करने योग्य है तो एकमात्र भगवत स्वरूप आत्म तत्व ही, मनन करने योग्य है तो एकमात्र भगवत स्वरूप आत्म तत्व ही, निधिध्यासन माने ध्यान भावना करने योग्य है तो एकमात्र भगवत स्वरूप आत्म तत्व ही, इसी प्रकार से जानने योग्य है तो एकमात्र भगवत स्वरूप आत्म तत्व ही। आत्मनिखल वाले दृष्टे श्रुते, आत्मा का दर्शन, आत्मा का श्रवण, आत्मा का विज्ञान, मते बीच में का आत्मा का मनन, विज्ञाते माने निधिध्यासन की परिपक्व अवस्था, यह सब विदितम। कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाना, क्या जानेंगे उसको, जानने में आ जाएगा या इसको जानते रहियो, कभी नहीं जानने में आएगा, सब जानने व्यर्थ हो जाएगा। इसको पाने का प्रयास नहीं किया, उसको पाने का प्रयास किया, छाया पुरुष का अनुगमन करती है ना, तो माया तो परमात्मा की छाया है, परमात्मा को पकड़ा तो सब पकड़ में आ जाएगा, प्रपंच को पकड़ते रहे तो परमात्मा तो क्या पकड़ में आएगा, प्रपंच कभी पकड़ में नहीं आएगा। इसलिए भगवान का भजन करने वाले बुद्धिमान होते हैं बाबा जी, या भव का भजन करने वाले, क्यों हैं? हाँ, वो बनाया ही नहीं है, बने भी वही। भगवान को पकड़ेंगे तो सब पकड़ में आ जाएगा। एक राजा ने कहा कल 9 बजे से 12 बजे तक हमारे बाग में बहुत सी सामग्रियां, वस्त्र इत्यादि रखी जाएंगी, राजधानी के नागरिकों को समय है, जो जिस पर हाथ रखेगा उसकी चीज़ हो जाएगी, हम अपना बैठे रहेंगे, जो आता था वस्त्र के स्थान पर हाथ रखा उसके लिए। एक आदमी घूमता घमता राजा पे हाथ रख दिया, ये क्या करते हो? अरे आप भी तो इस बाग में बैठे हैं, आप पे हाथ रख दिया तो सब राजा ही उसका हो गया। और नमक के ढेर पे हाथ रखा तो नमक ले जाओ, वस्त्र के ढेर पे हाथ रखा तो वस्त्र ले जाओ, यही हुआ ना। और यहाँ क्या है, कुछ भी ले जाओ लिया हुआ नहीं माना जाएगा। क्या भगवान को नहीं लिया तो जो कुछ लिया हाथ लगेगा, कुछ पकड़ में क्या आया जी? अरबों कल्पों से जन्म ले रहे मरने रहे, आया क्या पकड़ में? कुछ आया? लगता है कि संसार पकड़ में आ गया, कभी पकड़ में आता भी है, पत्नी पकड़ में आ गई, पति पकड़ में आ गए, बेटे पकड़ में, शरीर नहीं पकड़ में आता है, पहले शरीर को पकड़े हैं क्या? छोड़ना ही पड़ेगा। अब भगवान को पकड़ लिया तो छाया के समान जगत जाएगा कहाँ? इसलिए जो विरक्त होते हैं उनकी मेधा शक्ति ऊँची होती है नहीं? क्यों होती है? ऐसा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषिणाम, भागवत भगवान श्री कृष्ण का वचन एकादश स्कंद। बुद्धिमानों की बुद्धि, मनीषियों की मनीषा की सफलता इसी में है कि अनित्य शरीर और संसार को प्राप्त कर मुझ नित्य परमात्मा को प्राप्त कर लें। गीता में अनित्यम असुखम लोकम इमम प्राप्य भजस्व माम, अनित्य के बदले अनित्य को बटोरा तो क्या बटोरा? खाक बटोरा। अनित्य जीवन का उपयोग करके नित्य परमात्मा को पा लिया, जड़ जगत का उपयोग करके चेतन परमात्मा को पा लिया, दुखप्रद जगत का उपयोग करके भगवान आनंद रूप को प्राप्त कर लिया, तो बुद्धिमान हुआ नहीं? भौतिकवादी बुद्धि होते हैं माने जाते बुद्धिमान, और अध्यात्मवादी बाहर से बुद्धू दिखते होते हैं बुद्धिमान, क्योंकि अनित्य के बदले अनित्य को पाया तो क्या पाया? खाक पाया। अनित्य का जीवन का उपयोग करके नित्य परमात्मा को पा लिया। नचिकेता को यमराज ने क्या कहा कठोपनिषद, अनित्य द्रव्य ही प्राप्त वानस्पि नित्यम। मर्त्यलोक की अपेक्षा यमराज का पद नित्य है, और मैंने देहेंद्री प्राणांतःकरण का उपयोग ऐसा किया कि नित्य परमात्मा को मैंने आत्मा स्वरूप जान लिया। यह हुआ ना। बुद्धिमान कौन होते, भौतिकवादी या भौतिकवादी अध्यात्मवादी?
आज थोड़ी हल्की करके, विषय भी कुछ सुगम है, आनंद गिरी वाला सुबह वाला वो जो भाष चल रहा था बौद्धों का मेरा, वो बहुत जटिल है, वो सरदर्द है, लेकिन उसमें भी बहुत अच्छा आनंद आता। स यथा द्वंद भेर हन्यमानस्य न बाह्यान शब्दान शक्नु या ग्रहणाय, द्वंद्वेस्तु ग्रहणेन द्वंद्वाघातस्य वा शब्दो गृहीतः, बृहदारण्य निषद 4, 5, 6, 8 कई उदाहरण दिए गए हैं वहाँ पर। यहाँ पर दुंदुभी को बजाते हैं, शंख को बजाते हैं, ऐसे 3-4 वाद्य का वहाँ पर वर्णन है, उदाहरण दिया। अब दुंदुभी को देख लिया और दुंदुभी को जो बजा आवाज़ देते हैं उसे ठोकते हैं इसे ऐसे, जिससे आघात करते हैं, उसको ले लेने पर उससे निष्पन्न शब्द तो अपने आप आ जाएगा या नहीं? शब्द को स्वतंत्र रूप से पकड़ना चाहेंगे सब पकड़ में आएगा नहीं ना। शंख ले लिया, शंख को फूंक दिया, शब्द उसके अधीन नहीं है, और शब्द ही को पकड़ना चाहें, शंख न पकड़ें, शंख को बजावे नहीं, शब्द मिलेगा क्या? शब्द की निष्पत्ति का मूल क्या है? ऐसे सब जहाँ से निकलते हैं, सब जिसके कारण सब दिखाई पड़ते हैं, जिसमें जाके सब लीन हो जाते हैं, उस परमात्मा की वो पकड़ लिया तो सब पकड़ में आ गया। पुरुष की छाया, अब पुरुष की छाया पुरुष का अधीन है या नहीं? परमात्मा की छाया जो माया जगत है वो परमात्मा के अधीन है, फिर उस परमात्मा को आत्मत्व ने प्रत्यगात्मत्व ने जान लिया, वो परमात्मा भी कोई अपने से भिन्न नहीं, आत्मीय ही नहीं बल्कि आत्मा स्वरूप ही है, परमात्मा में आत्मबुद्धि हो गई तो सबसे लाभ क्या होगा? भय नामक कोई चीज़ नहीं रहेगी। एकादश स्कंद में भगवान श्री कृष्ण का वचन है, क्या है? भगवान ने कहा, भगवान के भक्त मेरा कोई भक्त भी हो जाए, आस्तिक भी हो जाए, तो दोहरा भय प्राप्त होता है। भव की ओर देखेगा तो भव फांस न ले, क्या? भगवान की ओर देखेगा तो भगवान काल हैं भाई, काल जासु को दंड, भगवान फिर नरक में न भेज दें। ऊपर देखेगा तो भय, नीचे देखेगा तो भय, भेददर्शी। भव को देखेगा विवेकी है तो क्या, या फिर खा ना जाए इसके चंगुल से, मुश्किल से तो आए, फिर फंस ना जाऊँ। भगवान की ओर, भगवान भाई दंड देने वाले हैं, कुछ किया तो बस वहाँ, फिर बख्शेंगे नहीं। ऊपर देखो तो भय, नीचे देखो तो भय, लेकिन जिसने भगवान को आत्मस्वरूप जान लिया उसको न भगवान से भय न भव से भय, निर्भय हो गया पूरा, है ना? भय होना अच्छा है, निर्भय होना अच्छा है? पहले भय होना चाहिए, फिर निर्भय होने का मार्ग प्रशस्त होता। शोक ही नहीं आजकल होता भौतिकवादियों को, तो शोक से अतिक्रमण क्या होगा? नहीं ध्यान गया, भौतिकवाद में जिन जिन कारणों से, आध्यात्मिक धार्मिक कारणों से पहले शोक होता था, किसी की बेटी ब्राह्मण घर की कहीं चली गई तो शोक होता था, अब हर्ष होगा, वाह मोदी जी उसको पुरस्कार देंगे और हमारे वो मोहन भागवत जी पुरस्कार दिलवाएंगे, नहीं कह रहे जैसे पहले शोक का कारण था ना, अब हर्ष का कारण हो गया, वाह देखो कितने उदार हैं ये। अग्निहोत्री नहीं है ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य, किसी को आजकल शोक होता है? पहले अग्निहोत्र की आग से ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य का सब नहीं जलता था, अरे उनका उद्धार कैसे होगा, दावानल से जल गए, अग्निहोत्र की आग सुलभ नहीं हुई, माचिस की आग से जलो फिर, समझ गए? जिन जिन कारणों से पहले धार्मिक आध्यात्मिक व्यक्ति को शोक होता था, भौतिकवाद में उन उन कारणों से शोक होता ही नहीं। तो पहले शास्त्रीय विधा से शोक नहीं होगा तो शोक का अतिक्रमण कैसे होगा? पूज्य गुरुदेव ने लिखा, आर्य धर्म को कस के गोपियों ने पकड़ा था, पतिव्रता थी या नहीं, आर्य धर्म को कस के गोपियों ने पकड़ा,
त्रिपतियों के भी पद परम पति श्री कृष्ण के लिए उस आर्य धर्म का त्याग किया। उसका उत्कर्ष हुआ ना गोपियों का। अब जिसने आर्य धर्म को त्याग ही नहीं किया, गली खुची में घूमती रहती हैं, वो अगर कहीं आर्य धर्म का ग्रहण करके फिर उससे ऊपर उठना हुआ ना, सर्वधर्मान परित्यज्य। अब धर्म का ग्रहण ही नहीं कर किया है तो उसका त्याग, त्याग माने जहाँ तक धर्म पहुँचाता है वहाँ तक पहुँचने के बाद त्याग ना। नौका जहाँ तक पहुँचाती उस पार तक पहुँचो तो सही, तब तो नौका का त्याग करेंगे। नौका का ग्रहण ही नहीं किया तो तुम त्याग क्या करोगे। इसीलिए कहा कि पहले सात्विक पाप करूँगा तो भगवान बख्शेंगे नहीं, यमराज बख्शेंगे नहीं, लोक में उपहास हुए बिना नहीं रहेगा। पहले धर्म की मर्यादा में भय होना चाहिए, तब उस भय को आत्मज्ञान के बल पर धर्म का पालन करेंगे, तब तो धर्म का अतिक्रमण कर सकेंगे। जब अधर्म ही में रचे पचे हैं, धर्म का आरंभ ही नहीं हुआ तो धर्म सर्वधर्मान परित्यज्य की बातें कैसे आएगी। क्या ग्रहण के बाद जो उचित समय पे त्याग होता है उस त्याग का महत्व है ना, ग्रहण ही नहीं किया तो त्याग क्या होगा। इसलिए लेकिन आखिर वो जो भय है वो भी तो भय है, सर्वथा भय कौन होगा, अद्वैत दर्शी द्वितीयाद्वै भयम भवत यका। तो दुंदुभी को ले लिया, उसको बजाते हैं, उस सामग्री को ले लिया तो शब्द तो आपके अधीन हो ही गया। केवल शब्द को हथियाना चाहो दुंदुभी, और दुंदुभी को जिससे बजाते हैं उससे परहेज करो तो दुंदुभी की आवाज़ आएगी कहाँ से, आवाज़ ग्रहण ही नहीं कर सकते, सुन ही नहीं सकते। एवं यथा संभवम प्रति वेदांतम प्रतिज्ञा दृष्टान्तो प्रकृतित्व साधनो प्रत्येतव्य क्या हो गया नारायण। इसी प्रकार से जहाँ जहाँ इस प्रकार की बात कही गई है कि वेदांत वेद्य सच्चिदानंद स्वरूप परमात्मा जगत का केवल निर्माता ही नहीं अपितु जगत के रूप में उद्भासित निर्मित होने वाला भी है, लेकिन जगत के रूप में अभिव्यक्त होकर भी स्वयं रूपेण अपने मौलिक स्वरूप में जो के त्यों विद्यमान रहता है, जैसे कि सर्पधारा माला भूछिद्र के रूप में परिणत होने पर भी रस्सी अपने मौलिक स्वरूप में तनिक भी विकार को प्राप्त नहीं करती, जैसे कि आकाश वायु के रूप में उत्पन्न होने पर भी स्वयं रूपेण बना ही रहता है, जैसे मिट्टी घट के रूप में उत्पन्न होने पर भी घट में तादात्म्यपन दिखती हुई भी वस्तुतः अपने स्वरूप का त्याग नहीं करती, विद्यमान ही रहती है वैसे ही। यत इतियं पंचमी यतो वायुमानि भूतानि जायन्ते यतः यतः जिससे जिससे वहाँ जिसके द्वारा यहाँ करण है, यहाँ पंचमी विभक्ति कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान अधिकरण ये सब संबोधन उसमें विभक्ति का, तो यहाँ पर क्या है छरी के द्वारा, छरी से कुछ अंतर हो जाता है पंचमी और तृतीया में, तो ये पंचमी विभक्ति है। यतो वायुमानी भूतानि जायन्ते जिससे भूत माने ये तत्व कार्य प्रपंच, यहाँ भूत भूत का मतलब केवल पंचभूत ही नहीं होता, महाभारत में भूत का अर्थ है जो भी कार्य प्रपंच है वो भूत, जिससे ये सब पदार्थ ये सब पदार्थ उत्पन्न होते हैं और जिसके कारण टिके रहते हैं, जिसमें जाकर विलीन हो जाते हैं। संपूर्ण जगत का जो उदय स्थान विलय स्थान निलय स्थान है, जैसे जल तरंग का उदय स्थान विलय स्थान निलय स्थान कौन है, जल है, वैसे ही संपूर्ण सृष्टि की उत्पत्ति जिससे होती है, संपूर्ण सृष्टि की स्थिति जिसमें होती है, अंत में संपूर्ण सृष्टि का संहार या लय जिसमें होता है वो परमात्मा। अब कहते हैं व्याकरण की दृष्टि से भी यही बात सत्य है, जन कर्तु प्रकृति ही, प्रकृति शब्द का अर्थ यहाँ भी उपादान कारण है, व्याकरण भी इसमें हमारा सहयोगी है, क्योंकि उनके यहाँ भी शब्द ब्रह्म का विवर्त कौन है, जगत, हमारे यहाँ परब्रह्म शब्द ब्रह्म के द्वार से सृष्टि के रूप में प्रवर्तित होता है,
यह जो सृष्टि है शब्द ब्रह्म के द्वार से परब्रह्म का विवर्त है, यह हम कहेंगे वेदांती। वो क्या कहेंगे? शब्द ब्रह्म का विवर्त जगत है। हम क्या कहेंगे? परब्रह्म का विवर्त जगत है, लेकिन शब्द ब्रह्म के द्वार से। शब्द ब्रह्म माने ओम एकाक्षरम ब्रह्म प्रणव ओंकार। गोपाल उत्तर तापनी उपनिषद में ब्रह्म से अव्याकृत से ओम की उत्पत्ति हुई, ओम से महत आदि की बहुत बढ़िया उपनिषद है। गोपाल उत्तर तापनी उपनिषद। परमात्मा और जगत के बीच में कौन है? भगवान का नाम हो गया ना। परमात्मा और सृष्टि के बीच में कौन है? सांख्यवादी क्या कहेंगे? प्रकृति। वेदांती क्या कहेंगे? शब्द ब्रह्म। वैयाकरण क्या कहेंगे? शब्द ब्रह्म। शब्द ब्रह्म परब्रह्म शब्द ब्रह्म के द्वार से सृष्टि के रूप में परिवर्तित नहीं विवर्तित होता है। क्या? परब्रह्म शब्द ब्रह्म ओम इत्येकाक्षरम ब्रह्म। ब्रह्म माने शब्द ब्रह्म। एकाक्षर प्रणव ओम परमात्मा जो है परब्रह्म परमात्मा सत्संज्ञक अद्वय परमात्मा एकाक्षर शब्द ब्रह्म के द्वार से सृष्टि के रूप में उल्लसित होता है। इसलिए वाचारम्भम विकारो नाम ध्येयम मृत्युके तेव सत्यम। सारी सृष्टि को मुट्ठी में रखनी हो तो कैसे रखेंगे? अखंड विज्ञान और शब्द गर्भित विज्ञान पूरी सृष्टि आ गई क्या? न सोचती प्रत्यय लोके या शब्दानुगमा देते वाक्यपदीयम। व्याकरण का क्या है? दर्शन। व्याकरण का दार्शनिक ग्रंथ कौन है? वाक्यपदीयम 1:123। शब्द ब्रह्म कोई भी ऐसा ज्ञान नहीं है, व्यवहार साधक बोध नहीं है जिसमें शब्द का योग ना हो। तो पूरी सृष्टि का अंतर्भाव किसमें है? शब्द संश्लिष्ट ज्ञान में। क्या? या ज्ञान संश्लिष्ट शब्द में। अब शब्द का शब्द ज्ञान में शब्द का पर्यवसान किसमें हो गया? ज्ञान में। तब शब्द का पर्यवसान जब ज्ञान में हो जाएगा तो शब्द ज्ञान क्या रह जाएगा? ज्ञान। वो कौन हो जाएगा? अखंड विज्ञान। इसलिए सारी सृष्टि का मूल क्या हुआ? शब्द और ज्ञान। शब्द अगर ज्ञान से मिल गया तो व्यवहार का साधक बन गया, परमार्थ का साधक बन गया। शब्द को खींच लिया शब्द ज्ञान, शब्द का पर्यवसान ज्ञान में कर दिया तो फिर क्या हो गया? परब्रह्म हो गया। इसलिए हम लोगों को क्या बल प्राप्त है? सारी सृष्टि के संचालन क्या है? चाबी स्विच हम लोगों के पास है। हम भगवान का काम नहीं करते ना, भगवान हैं। लेकिन आखिर भगवान ने इदम ज्ञान उपासित्य ममसा धर्म मागता है सर्गे पि नोपजायन्ते प्रलयेन व्यथन्ति च। आया या निगीता के 14वें अध्याय में भगवान की क्या विशेषता थी? है जैसे कोई माँ बच्चा धूप में खेल रहा हो, कूद रहा हो सर्दी में, ये वो माँ क्या करती है? चुपके से दूर से लड्डू दिखा देती है, आम दिखा देती है, मिठाई दिखा देती है, बच्चा खेल कूद छोड़ करके आ जाता है। इसी प्रकार भगवान ने क्या किया? कुछ ज्ञान उपदेश करने के पहले उसके महात्म्य को बता दिया। गीता का 9वां अध्याय 7वां अध्याय 14वां अध्याय अब जीव को अपनी ओर, अर्जुन को अपनी ओर खींच लिया, ठीक है ना। इसी प्रकार से भगवान जो है स्पृहा उत्पन्न करने के लिए, अपनी शेखी बघाड़ने के लिए नहीं। अब जो मैं राज विद्या राज गुह्यम, अब जो मैं ज्ञान देने वाला हूँ, इस ज्ञान को पचा लोगे तो ममसा धर्म मागता। पहले भी ऋषि लोग आ गए, तुम भी उसी प्रकार मेरे साधर्म को प्राप्त हो जाओगे। उसका फल क्या होगा? महाप्रलय के बाद जो सृष्टि रचना होगी तो भी उत्पन्न नहीं हो गए, तुम्हारे सामने महाप्रलय का तांडव नृत्य हो जाए फिर भी वेदना को प्राप्त नहीं हो गए। इसी प्रकार से पूरी सृष्टि को ऋषि मुनि जो होते थे
संचालन बैठ के कहाँ से करते थे। पूरी सृष्टि ज्ञान स्वरूप परमात्मा और शब्द ब्रह्म ओंकार या राम नाम भगवान और उनके नाम, इन दोनों के योग से सारी सृष्टि बन गई, यही ना। इस प्रकार से यानी कर्तुः प्रकृति ही, इसका अर्थ क्या है, कर्तुः भी है प्रकृति भी है, उत्पत्ति के प्रति वो प्रकृति भी है और कर्तृत्व भी उसमें है। क्या कर्तुः भी कहा प्रकृति भी कहा, यानी उत्पत्ति के प्रति जिसमें कर्तृत्व भी हो, उत्पत्ति के प्रति जिसमें उपादानत्व भी हो, प्रकृति भी हो और कर्ता भी हो, एक ही वस्तु। प्रकृति माने उपादान कारण, स्वयं ही निर्मित होता हो, स्वयं को ही निर्मित कार्य का रूप देता हो, तनिक भी विकृति ना आती हो, वही है। पाणिनीय सूत्र 1:38 इति विशेष स्मरणात् प्रकृति लक्षण एवं अपादाने द्रष्टव्या। कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान में जो अपादान है उपादानार्थक, यहाँ पर यहाँ प्रकृति का अर्थ, जैसे भगवान वेदव्यास जी ने प्रकृतिश्च प्रतिज्ञा दृष्टान्तानुपरोधात् में प्रकृति शब्द का प्रयोग किया। कोई कह सकता है कि यह संख्योक्त प्रकृति कहाँ से ले आए, कहते प्रकृति शब्द का उपयोग पहले भी वैयाकरणों ने उपादान के अर्थ में किया है, इसमें पाणिनीय सूत्र है यानी कर्तुः प्रकृति ही। निमित्तत्व स्वधिष्ठात्रांतराभावाद अधिगंतव्यम होना चाहिए, गलत छप गया। अधगी हो गया, अध की पर ई की मात्रा होनी चाहिए, ठीक है, अधिगंतव्य। अब कहते हैं उपादान ही नहीं बल्कि निमित्त भी, और निमित्त ही नहीं बल्कि उपादान भी, एक ही तत्व है निमित्त वही उपादान। ऐसा नहीं मानेंगे तो क्या दोष होगा, हमारे पूज्य गुरुदेव ने बताया, कोई यांत्रिक किसी मशीन को यंत्र को बना दे तो भी वो बनने वाला तो नहीं होता ना, बनाने वाला होता है, वो दावे के साथ नहीं कह सकता है कि इस यंत्र पर पूरा मेरा अधिकार है। अगर भगवान जगत बनाने वाले ही हों, बनने वाले ना हों, तो जगत पर पूरा नियंत्रण भगवान का नहीं होगा, तो भगवान ही निषिद्ध होंगे। इसलिए भगवान तभी सिद्ध हो सकते हैं जब जगत के निमित्त उपादान दोनों कारण हों। दूसरी बात है, भगवान का भी नाश हो जाएगा, कैसे, पर 3 दिन पहले बताया था, यह जो माइक है ये बहुत घटिया माइक है ना, अभी कभी बना या नहीं, कभी नष्ट होगा या नहीं, काल के चपेट में है या नहीं, देश के चपेट में यही है या माइक या कहीं और है, इस समय देशांतर को लेकर भी अभाव है, कालांतर में नाश स्वाभाविक है, और माइक ही नहीं है, माइक ही है कुछ और नहीं है, इसकी घटिया स्थिति है, काल भी इसको दबोचने वाला, ये देखो काल भी इसको दबोचता है, देश भी इसको दबोचता है, वस्तुअंतर भी इसको दबोचती है, 3 प्रकार के नाश से युक्त है या इसकी स्थिति कितनी। शरीर कभी जन्म लिया कभी न कभी तो जाएगा ही, और यहीं है यह शरीर और जगह नहीं, जहाँ जिस समय है, देश से भी खतरा, काल से भी खतरा, या शरीर ही है और कुछ नहीं। भगवान को अगर हम कहेंगे कि नित्य हैं और व्यापक हैं, लेकिन जगत बनाने वाले हैं, जगत बनने वाले नहीं, तब वो भगवान की मौत कहाँ बैठी रहेगी, सर्वात्मा सर्वरूप न होने के कारण, सर्वरूप नहीं होंगे तो अपने अलावा पदार्थ में उनका अभाव हो जाएगा, तो भगवान में भगवान का लक्षण ही चरितार्थ नहीं होगा। 3 मौत के गड्ढे में 2 गड्ढे से बच जाएंगे भगवान, 1 गड्ढा उनके लिए भी तैयार, तो भगवान क्या होंगे। ऐसे पतिकों का वरुण जो जन्मे और मर जाए, बर वरुण गोपाल को मेरे चुरियो अमर हो जाए, राजस्थानी
बस है ना, मीराबाई ने कहा अब जल बस 5 मिनट में पूरा कर दो ये सूत्र, इस बार ये अध्याय पूरा हो जाएगा। पहला अध्याय ब्रह्मसूत्र का क्या है? समन्वयाध्याय, वेदांत वचनों का समन्वय। दूसरा अध्याय अविरोधाध्याय, जहाँ जहाँ विरोध परिलक्षित होता है वहाँ उसका निराकरण, फिर साधन, फिर अंत में फल। 4 अध्याय। दूसरा अध्याय जो होगा वो बुद्धि का व्यायाम बहुत होगा, उसमें शून्यवादी इन सब से निपटना पड़ेगा। हाँ क्या वहाँ पर अविरोधाध्याय में तर्कपाद ये सब बहुत कठिन है, ये सब हो गया। यहाँ पर इस सबसे समन्वयाध्याय, तत्व समन्वयात, या अब झटपट कर दें अर्थ। निमित्तत्वं तु अधिष्ठातरंतराभावात् अधिगंतव्यम्। इसका मतलब भगवान भी तो निमित्त ही हैं, अधिष्ठाता भी वही हैं और अधिष्ठान भी वही हैं, निर्माता भी वही हैं, निर्माण होने वाले माने निर्मित कार्य जो होना है वो भी वही हैं। यथा ही लोके मित्र सुवर्णादिकम उपादान कारणम कुलाल सुवर्णा सुवर्णकारादीन अधिष्ठे अधिष्ठात्री नपेक्ष प्रवर्तते नैवम ब्राह्मण उपादान कारण से असतो अन्योधिष्ठाता अपेक्षोस्ती। जैसे लोक में सोना है उसको अपने अलावा कोई चेतन सुनार की अपेक्षा होती है, तब वो कटक मुकुट कुंडलादि के रूप में उद्भासित होता है। भगवान ऐसे पहले क्या किया, निमित्त किस ढंग से भाषित ले चल रहे, उलट पुलट कपि लंका जारी कूद परापुन, निमित्त कारण सिद्ध करके भगवान को उपादान कारण सिद्ध किया, अब उपादान कारण सिद्ध करके निमित्त कारण सिद्ध कर रहे। क्यों कहते हैं, माने वो सोना तो है, उसको जेवर बनना है, आभूषण बनना है, लेकिन अपने अलावा कोई सुनार तो चाहिए ना। मिट्टी तो है, उसको घट बनना है, लेकिन मिट्टी ही तो घड़ा नहीं बना देगी, मिट्टी को घट। ऐसे भगवान नहीं हैं, जगत बनते भी हैं, उनके अलावा कोई बनाने वाला भी नहीं। उपादान से निमित्त की ओर चले गए। पहले भगवान जगत बनाते ही नहीं हैं, जगत बनते भी हैं, अब क्या कह रहे, उलट पुलट करके जो बात कही जाती है वो क्या, स्थूणा निखननन न्याय से दृढ़ हो जाती। स्थूणा निखननन न्याय क्या है पंडित जी? खूटा गाड़ते हैं, हम लोगों ने बहुत काम किया खूटा उठा। घर में दोनों भाई थे दिल्ली आदि में, सारा घर की जिम्मेवारी बच्चे पर थी, मेरे ऊपर माँ की पर्दा पर था, बहन भी विधवा, चाची भी विधवा, भाभी आई थी तो भी सब पर्दे प्रथा वाली बात थी। पढ़ो भी, गांव का सारा काम बाजार उजार का भी करो तो हमको क्या लाभ हुआ, व्यवहार में बड़ी दक्षता आ गई, विपत्ति भी संपत्ति बन जाती है नहीं क्या। हाँ विपत्ति भी संपत्ति बन जाती, इसलिए व्यवहार में बांस लाना है तो बाग में जाके काट के लाओ, मित्रों को साथ ले लो, बाजार से अन्न लाओ, और फिर पढ़ना है पढ़ो, खेलना है खेलो। इस प्रकार से क्या हुआ, तो भगवान ने क्या कहा, दोहरा महावाक्य, अहम ब्रह्म परम धाम ब्रह्म अहम परम पदम। सुखदेव जी ने दोहरा महावाक्य दिया ताकि कोई जीवत्व शेष न रह जाए, अहम ब्रह्म परम धाम ब्रह्म अहम परम पदम। ऐसे शंकराचार्य ने क्या कहा, अगर हम भगवान को सुवर्ण धातु या मिट्टी के समान मानेंगे तो उनको जगत बनने के लिए अपने अलावा किसी निर्माता की जरूरत पड़ेगी। तो भगवान सापेक्ष हुए या निरपेक्ष? सापेक्ष का नाम भगवान ही क्या होगा, ठीक है। और उधर से क्या कहा, भगवान जगत बनाते हैं और जगत बनते नहीं हैं, एक के ज्ञान से, निर्माता के ज्ञान से निर्मित होने वाली सामग्री का ज्ञान नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ मिट्टी का ज्ञान हो गया और मिट्टी को घट का रूप देने वाले का ज्ञान नहीं हुआ तो भी काम नहीं बना। एक विज्ञान से सर्वविज्ञान की प्रतिज्ञा का निर्वाह तब तक नहीं हो सकता जब तक भगवान ही जगत बनाने वाले और बनने वाले दोनों ना हों। एवं ब्रह्मण उपादान कारण से सत्वन्योधिष्ठाता पेक्षोस्ति प्रागुत्पत्ति एकमेवा द्वितीयम इति अवगम अवधारणा। अब कहते हैं दूसरा लावेंगे कहाँ अपने अलावा, क्या कहा छांदोग्य उपनिषद में,
सदैव सौम्य दमग्र आसित एकमेवा द्वितीयम। भगवान के कोई अलावा महाप्रलय में रहा हो तब तो दूसरा आवे ना। सजाति विजाति स्वगत भेद शून्य एकमात्र भगवान सदरूप ही शेष थे। अब सृष्टि दशा में भी क्या है, सृष्टि की दशा में जब महाप्रलय में ही कोई दूसरा नहीं था तो इस समय भी दूसरा नहीं है। तो भगवान अपनी शक्ति के योग से, शक्ति भी क्या होती है एक विचित्र बात, पंचदशी में शक्ति की क्या चमत्कृति है, शक्ति शक्तिमान के आश्रित रहकर भी अपनी विद्यमानता से शक्तिमान को सद्वितीय नहीं करती। मिट्टी में घट उत्पन्न करने की स्निग्धता नाम की शक्ति रहती हुई भी उस स्निग्धता नाम की शक्ति के कारण मिट्टी सद्वितीय हो जाती है क्या? और मिट्टी को घट कुल्लर हजारों रूपों में प्रकट करने पर भी घट कुल्लर आदि को लेकर मिट्टी में द्वैत का आधान होता है क्या? यह शक्ति की चमत्कृति है। कौन पत्नी समर्थ होती है, आजकल तो मारने ही दौड़ेगी। बहुत बढ़िया कथा सुनाते हैं पप्पू जी, वो मैं नहीं सुना, कल ही सुनाया, बहुत हंसाया। आजकल क्या है, शक्ति की उपयोगिता क्या है, आप जिसके आश्रित हो उसमें द्वैत का आधान न करो। राम में यहाँ तक आने की शक्ति है, क्षमता है, आ जाने पर कोई उलाहना देता है कि शक्ति के सहित क्यों आए। तो शक्ति क्या करती है, अपने आश्रय में रहकर उसमें लोकोत्तर चमत्कृति का आधान करके भी अपने आश्रय को दो नहीं होने देती, घुल मिल के रह जाती। ऐसे ही शक्ति हजारों कार्य उत्पन्न कर देती है क्या, घट कुल्लर सकोरे आदि, लेकिन उन सब कार्यों को लेकर भी मिट्टी में द्वैत का आधान नहीं होने देती। तो शक्ति द्वैत का आधान नहीं करती स्वतः या अपने कारणों के द्वार, अपने कार्यों के द्वार से भी। अधिष्ठाता अगर अलग होगा तब भी अद्वैत की सिद्धि नहीं होगी, ठीक है। इसीलिए दोनों ही, निमित्त को चाहिए उपादान, उपादान को चाहिए निमित्त। यहाँ जो निमित्त वही उपादान, जो उपादान वही निमित्त हो गया, तभी दृष्टांत और प्रतिज्ञा का तालमेल बैठेगा। एक विज्ञान से सर्वविज्ञान और लोह इत्यादि का, मिट्टी इत्यादि का, सुवर्ण आदि का दृष्टांत भी चलेगा। अधिष्ठातरि उपादानात् अन्यस्मिन् अभ्युपगम्यमाने पुनः पुनरप्येक विज्ञानेन सर्वविज्ञानस्य असंभवात् प्रतिज्ञा दृष्टान्तोपरोध एव स्यात्। अगर अधिष्ठात उपादान से अधिष्ठाता को, निमित्त कारण को पृथक समझेंगे तब उपादान के ज्ञान से भी सबका ज्ञान नहीं होगा, निमित्त के ज्ञान से भी सबका ज्ञान नहीं होगा। इस पेंच को, दाव को, इस पहेली को सुलझाने के लिए क्या आवश्यक है, जो निमित्त वही उपादान, जो उपादान वही निमित्त। तस्माद् अधिष्ठातरंतराभावात् आत्मना कर्तृत्व उपादानांतराभावात् च प्रकृतित्वम्। इस प्रकार से आत्मा के अतिरिक्त अधिष्ठाता माने निमित्त कारण अन्य न होने के कारण, अर्थात आत्मा ही स्वतः प्रपंच का अभिन्न निमित्तोपादान होने के कारण क्या हुआ, क्या अद्वैत की सिद्धि हो गई। प्रकृति भी है, अब उससे भिन्न कोई निर्माता नहीं है, अर्थात स्वयं ही अभिन्न निमित्तोपादान कारण ब्रह्म सिद्ध हो गया। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदम् पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति।